I'm Dr. Ankur Sodhi, and I work for an edtech company called UpGrad, which is one of the, or I would say the largest edtech company in the country. My career is now 16, 17 years, and first 13 years, 14 years of it has been into academics. I was working with a renowned university called Lovely Professional University for 13 years, which is here in Punjab. And I worked there in admissions. I was heading computer science department, and my last role there before I left LPU and joined UpGrad was to take care of placements. So I have seen the input, that is admissions, for a couple of years. I have seen the output, which is placement, for a couple of years. And while I was doing this administration, I have been into academics and teaching the computer science students. So I believe I have the right mix and the caliber to address this audience. So I'll begin with my presentation, where I just want to talk about what are the various things you need to keep in mind before deciding a career in computer science or even engineering. So how should you choose engineering? What are the skills that you need all your life, whether you want to be an engineer or you want to do anything else? What all skills do you need? That is what I'm going to cover in next 30-40 minutes, right? So first let's check how you would like to communicate with me. Can you please put in the comment box, do you want me to speak in English or do you want me to speak in Hindi? How do you want this presentation to be? So, and unless I connect with you, there's no point of this presentation. So tell me, put that in the comment box right now. Yes, it's as you wish. Thank you, Ganesha, but I would like to know what students have to say in both. Both is a 50-50 option, right? Main kuch Hindi mein bolunga, kuch English mein bolunga. So, okay. My choice. I love the audience. You are letting me be what I want to be. So that's great. During the presentation, I'll keep asking you a couple of questions. Thanks, Yogita. Harshita says Hindi, please. Okay, main dhyan rakhunga. Punjabi mein bhi bol sakta hu agar aap log kaho to. I belong to Punjab, and I'm born and brought up in Punjab. So Punjabi bhi meri achhi hai, and I have a lot of affinity with Jodhpur. My father, when he was bachelor, he started his career in Jodhpur. Mera khud ka birth Sri Ganganagar ka hai, to kafi judaav hai Rajasthan ke saath. Ganganagar kafi baar visit kiya hai maine, Jodhpur kafi baar visit kiya hai maine. Kuch families hai jinse abhi bhi connection hai. So I must say it's a beautiful city, and JIIT at least is located at a very good location. So without much delay, let's begin with what I have to talk about, right? So here we go with a small presentation, which is careers in technologies, right? Likha maine technology hai. By technology, I mean anything which is digital. Anything which is digital, you can include that in technology. Or ye skill, aap kuch bhi karo. For example, some of you might want to become a chef. I'm taking a simple example. Some of you might want to get into mechanical, civil, computer science, whatever you wish. Although ye presentation zyada revolve karegi computer science ke around, but aapne digital marketing karni hai, aapne sarkari naukri karni hai, aapne bank mein jana hai, jo bhi aapne socha hai, it is a must that you should, the digital thing has to be there. Jo aaj ki date mein digital pe nahi hai, it's very difficult for them to make a career for themselves, right? Bahut simple si baat hai, jiske paas aaj ki date mein mobile nahi hai, there is no way that you can survive. Haan, aap keh sakte ho ki zaruri nahi hai, ye nahi hai, wo nahi hai, but nahi. Jis tarah se duniya chal rahi hai, jo jitni awareness, jitni knowledge aaj ki date mein chahiye, aapko technology se aware hona padega, right? Mera agenda kya hai? My agenda is a three-point agenda. Before that, I'll just take a minute to talk about UpGrad. Aap www.upgrad.com pe jaake dekh sakte hain, company ke baare mein padh sakte hain. I personally believe future hai, bacche colleges hain jaise JIIT jaise, unme padhenge, aur kuch portion
पढ़ाने का जो एडटेक कंपनीज हैं, ऑनलाइन एजुकेशन कंपनीज हैं, उनके पास जाएगा। तो अब मैंने 13 साल बाद एक यूनिवर्सिटी में काम करने के बाद मैंने एक एडटेक कंपनी ज्वाइन करी, क्योंकि मुझे लगता है कि फ्यूचर यही है। फ्यूचर है ब्लेंडेड एजुकेशन का, कॉलेजेस लाइक JIIT, यूनिवर्सिटीज लाइक JIIT एंड कंपनीज लाइक एडटेक विल ज्वाइन हैंड्स, जहां पे जो स्ट्रेंथ कॉलेजेस की है वो डिलीवर करेंगे, जो स्ट्रेंथ एडटेक कंपनीज की है, निश टेक्नोलॉजीज, टॉप फैकल्टी, बेटर टेक्नोलॉजी, वो सारे के सारे एडटेक कंपनीज अपना कॉन्ट्रीब्यूशन करेंगे। तो आप सारे के सारे स्टूडेंट्स, आई बिलीव आप सारे प्लस टू में हो, यू हैव टू बी रेडी विद दिस कि आप लोगों को एक जो ब्लेंड है ऑनलाइन लर्निंग का और कॉलेज की लर्निंग का, उसके बीच में एक बैलेंस आप लोगों को बिठाना। सो दिस इज माय एजेंडा व्हिच इज व्हाई इंजीनियरिंग, मतलब क्यों करनी है इंजीनियरिंग, व्हाट इज योर मोटिवेशन टू डू इंजीनियरिंग, राइट? विल कम टू दैट। व्हाट आर द फैक्ट्स, हाउ आर द थिंग्स मूविंग। हमें हर चीज के पीछे एक गट फीलिंग पे नहीं जाना चाहिए, कुछ भी हम डिसीजन लें उसके पीछे तथ्य होने चाहिए, उसके पीछे फैक्ट्स होने चाहिए, उसी के बेस पे हमें डिसीजन लेना चाहिए। व्हाई इंजीनियरिंग, इफ यू डिसाइड टू डू, यस यू वांट टू गेट इनटू इंजीनियरिंग, देन व्हाट इज द डिसीजन, आई मीन व्हाट बेसिस वुड यू लाइक टू डू इंजीनियरिंग, क्यों करनी है? आपसे आपके पेरेंट्स पूछे क्यों इंजीनियरिंग करनी है, आपसे आपके फ्रेंड्स पूछे, यू शुड हैव एन आंसर फॉर दैट, राइट? एंड देन अगर इंजीनियरिंग करनी है तो कौन सी स्पेशलाइजेशन। काफी टीचर्स हैं, सीनियर लोग हैं, उन्होंने भी ज्वाइन किया है इस चार्ट को। मैं आप लोगों को एक बात बताता हूँ, कुछ साल पहले अगर चले जाएं, 30-40 साल पहले सिविल मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल, आई बिलीव ये 3 तरह की इंजीनियरिंग थी। जब मैंने इंजीनियरिंग करी है 2004 में मैं पास आउट हुआ था इंजीनियरिंग करके IIT रोपड़ से, तो उस टाइम पे कंप्यूटर साइंस, मैकेनिकल, सिविल, IT ये सारी ऑप्शन थी। अब आज की डेट में अगर आप देखो, आप सब अगर 12th स्टैंडर्ड में हो तो आप सबके पास इतनी ऑप्शंस हैं, अकेले कंप्यूटर साइंस में आपको 12-13 स्पेशलाइजेशंस मिल जाएंगे, राइट? 12-13 स्पेशलाइजेशंस मिल जाएंगे। सो यू हैव टू बी अवेयर, आपको अवेयरनेस होनी चाहिए। मैं पूरी डिस्कशन के ड्यूरिंग कुछ कोट्स यूज करूंगा, कुछ कहावतें बोलूंगा, आई एम वेरी फॉन्ड ऑफ देम एंड मैं उनको मानता हूँ। तो अगर आप वो लिखें और या ध्यान रखिए, इट्स डेफिनेटली गोइंग टू हेल्प यू। पहली है, बेटर अवेयरनेस लीड्स टू बेटर चॉइसेस एंड बेटर चॉइसेस लीड टू बेटर रिजल्ट्स। अगर आपको अवेयरनेस ही नहीं है तो आप चूजिंग, आपको 2 चीजें पता है आप उसी में से चूज करोगे, क्योंकि आपको अवेयरनेस नहीं है। अगर आपको 20 चीजें पता है आप 20 में से चूज करोगे एंड देन वर्किंग ऑन दैट माइट टेक यू टू बेटर रिजल्ट्स। Okay, so better awareness, जानकारी जो है, that will lead to better choices, and better choices will take you to better results. Okay, now, okay, Darshan says please speak in English. I mean, okay, I'll keep it as balanced as possible. I'll repeat whatever I'm saying in Hindi. Okay, so first thing, a poll question. I want all of you to write the answer quickly in the chat box. Why do you want to choose computer science? Why do you want to choose engineering? Let's make it a more generic kind of thing, that why do you want to choose engineering? A, B, C, D. You can have more than one answers. Be realistic. All of you are saying, Mayank has an honest answer, peer pressure. Mrityunjay says, Mrityunjay, Komal, sorry, Harshita, B and C, okay, most of the jobs are here, everybody's making money, why shouldn't I? B, C, D, all right, people choosing more than one options. I mean, I've taken many sessions, the kind of replies, the fast replies I'm getting here, I've never seen that. So kudos to you, great. So D, B, okay, most of the people are saying they're passionate about technology, okay. Okay, good. I've got good enough answers. Great. I'm happy that you're speaking your mind. जो आपके मन में है आप उस चीज को बोल रहे हो. As I said, better awareness. पहली बात, peer pressure से कुछ नहीं करना. I mean, what is peer pressure? मेरे दोस्त ने engineering करी, मैं भी engineering करूँगा, right? मेरे दोस्त ने computer science ली, मैं भी computer science करूँगा. This is not going to work, guys. आप सिर्फ एक टाइम तक एक चीज तक साथ रह सकते हो। Is your friend is never going to share his salary with you. Yes, there are few people who would be helpful to you,
बट ऐसा कभी नहीं होगा दैट व्हेन द जॉब इंटरव्यू इज हैपनिंग आपका दोस्त कहे कि सर मैंने और इसने एक साल इंजीनियरिंग करी थी, इसने अजय ने मेरे कारण इंजीनियरिंग ली थी, आप मेरा और अजय का इंटरव्यू एक साथ हो, आप मेरे को और अजय को एक साथ सेलेक्ट करो, ऐसा नहीं होगा. दिस इज नॉट गोइंग टू हैपन गाइस. ओके, बी वेरी क्लियर ऑफ दिस फैक्ट. क्या करना है वो जरूरी है, क्या नहीं करना है वो भी जानना जरूरी है, राइट? सो बी वेरी प्रूडेंट, वेरी अवेयर ऑफ दिस फैक्ट दैट पीयर प्रेशर में नहीं आना है. यू हैव टू बेस योर डिसीजन ऑन फैक्ट्स, फैक्ट्स एंड ओनली फैक्ट्स, राइट? सेकेंड थिंग इज, सेकेंड बी इज एब्सोल्युटली राइट गाइस, मोस्ट ऑफ द जॉब्स आर हियर. आई गिव यू एन एग्जांपल, मेरे को इसका आंसर दीजिएगा, येस और नो में आंसर है, बड़ा सिंपल सा. बहुत साल पहले तक पब्लिक कॉल ऑफिसेज होते थे, एसटीडी बूथ जिसको कहते थे, जहाँ पे हम लोग पेरेंट्स के साथ जाते थे, जाके फोन मिलाते थे, एंड वी यूज टू कनेक्ट विद अवर रिलेटिव्स, अवर फ्रेंड्स एंड एवरीवन. करीब 10-12 साल पहले तक ये था, तो आप लोग शायद जब छोटे थे पेरेंट्स के साथ जरूर गए होंगे. मैं आज आप लोगों को 10 करोड़ रुपए की फंडिंग देता हूँ, लेट्स से, राइट? इट्स योर लकी डे टुडे, आई एम गिविंग यू अ फंडिंग ऑफ 10 करोड़ रुपीज, और मैं आपको कहता हूँ बट आपने वो पीसीओज ही खोलने हैं, आपने वो इन्वेस्टमेंट है वो सारी की सारी आपने सिर्फ पब्लिक कॉल ऑफिसेस बनाने में या उनको क्रिएट करने में या एसटीडी बूथ बनाने में इन्वेस्ट करना है. आज की डेट में जब मोबाइल फोन्स हर एक के पास हैं, डू यू थिंक इट इज अ राइट इन्वेस्टमेंट? क्या आप 10 करोड़ रुपए पीसीओ में लगाओगे? यस और नो, क्विकली क्विकली. हर्ष, मेघा, अंकित, नो. हर्षिता चोपड़ा, मृत्युंजय, आयुषी, ग्रेट ग्रेट एवरीवन, सुपर, नेवर, सो so sure, never. Oh, one guy says yes. Dell says no. Oppo F3 says no. You can put your names, guys. I mean, why are you afraid? Put your real names over there. No, no, no. Right. So, I'm very happy all of you understand that. Why will you not invest? Okay, Dhanesh. Okay, Prabha. Great. So, what I'm saying is that you know that where the jobs are. You know there is no point in investing 10 crore rupees in PCOs when everyone has a mobile phone. So similarly, there is no need to study or prepare yourself for a skill which is not required. आप आज की डेट में कहो आपको कोबोल आती है जो बहुत पहले लैंग्वेज यूज करी जाती थी, आप कहो आपको फॉक्स प्रो आती है, nobody is going to hire, right? So you have to be applying or preparing yourself for a skill jiski demand. Third, yes, technology will change with time and we should change with time. Exactly, I'll come to that, Ankit. That's a very nice point. Everyone is making money in tech, right? Money is not everything. Trust me on that, guys. And when you say you are passionate, please read about it. How do you identify your passion? You have to be very clear on this. अभी आप लोग बहुत सारी चीजें आप कह सकते हो कि ये मेरा पैशन है, बट कई बार वहां पे पैशन लाए नहीं करता, राइट? यू स्टार्ट डूइंग समथिंग विच यू आर इंटरेस्टेड इन, ओके, व्हेन यू फील इट इज योर पैशन, नो, दैट इज नॉट द केस, राइट? सो कमिंग बैक टू व्हाट आई वाज टॉकिंग, फर्स्ट वन आंसर, डू यू वॉन्ट टू, शुड आई ओनली टॉक अबाउट कंप्यूटर साइंस? Or do you want me to talk about engineering in a broader perspective? I've been told the session is on technology, so I would want to revolve around that. So, should I revolve around computer science only, about technology only? Okay. Right. So let's move on to the next thing. When I said, look at the facts. As I said, our decision has to be based on facts. Look at this very carefully, guys. 2022 की बात कर रहा हूँ, 2020 है. आप लोग अगर इंजीनियरिंग लेते हो अभी तो आप लोग 2024 में ग्रेजुएट हो गए, राइट? 2022 में, इट मे साउंड अ लिटिल फार फेच्ड, आप लोग लगेगा कि नहीं जी ये तो पॉसिबल नहीं है, बट ऐसा ही है. इफ यू चेक द हिस्ट्री, 10-20% ऑफ द जॉब्स इन 2020 वुड बी द वन जो आज एग्जिस्ट नहीं करती है. आई मीन नोबडी नोज अबाउट दोज जॉब्स, राइट? Zoom जैसे सॉफ्टवेयर या Google Duo जैसे, Google Hangout जैसे सॉफ्टवेयर कंपनीज ने थोड़ा बहुत डेवलप करके छोड़े हुए थे, राइट? They were not working on these collaboration things, right? क्या हुआ एकदम से? ये नई तरह की जॉब्स आ गई. People need, there are people who are required to develop these
these collaboration softwares, these communication softwares, right? You look at the kind of work that is going to happen in healthcare because of the pandemic, because of this COVID-19, kitna kaam health mein hone wala hai. So, cheeze bahut jaldi change hongi. 2 saal baad aisi jobs exist karengi jinke bare mein abhi shayad mujhe bhi nahi pata, aapko bhi nahi pata, aur hum decide nahi kar sakte. But wo 10-20% job ki chinta karne ki bajaye, look at where the meat is, look at where majority of the jobs are. 60-65% of the jobs वो होंगी जिनमें आपको अपना स्किल सेट बनाना है. करंटली उनके बारे में बात हो रही है. और ज्यादा परेशानी वाली बात, 20-35% जॉब्स जो 2017 में 18 में या आप कह रहे हो 5-10% जॉब जो आज एग्जिस्ट करती हैं, जस्ट लाइक द पीसीओस, वो एग्जिस्ट ही नहीं करेंगी. दोज जॉब्स आर नॉट गोइंग टू एग्जिस्ट एट ऑल. आप क्योर फिट का एग्जाम्पल लो. अगर आपने सुना है क्योर फिट क्या है, क्योर फिट इज इन टू हेल्थ, राइट? उन्होंने हेल्थ के ऊपर काम करना शुरू किया. उन्होंने हेल्थ, उन्होंने एक एक्सरसाइजेस की ऐप बनाई. उन्होंने जगह जगह सिटीज में अपने जिम्स खोले. बैंगलोर में 24 आवर्स जिम्स है. दिस इज लाइक बैंगलोर वेयर पीपल हैव शिफ्ट्स, दे वर्क इन नाइट, दे वर्क इन डे, ऑल दैट स्टफ. वहां 24 आवर्स जिम ओपन थे, डाइटिशियंस थे, एंड इट वॉज टू बिकम द नेक्स्ट बिग थिंग. बिकॉज ऑफ COVID-19 उनका सिर्फ ऑनलाइन प्रेजेंस रह गया, बाकी एवरीथिंग एल्स इज गॉन, इज गॉन. दे हैव लेड ऑफ अराउंड 1000 पीपल रिसेंटली, 1000 पीपल रिसेंटली आउट ऑफ जॉब्स. मेक माई ट्रिप, ओयो, वट एवर, मेक, बहुत सारे लोग, नोबडी थॉट कि ट्रैवल बंद हो सकता है, राइट? इट्स नॉट पॉसिबल फॉर नेक्स्ट 1.5-2 ईयर्स. वेरी फ्यू पीपल आर गोइंग टू गो ऑन ट्रिप्स, काम के लिए ट्रैवल करेंगे, बट वेरी फ्यू पीपल आर गोइंग टू ट्रैवल फॉर लेजर, घूमने बहुत कम लोग जाएंगे. So things are changing very fast and you have to be prepared for it. By the end of this session, I'll give you 3 skills. Zindagi bhar ke liye 3 skills dunga agar wo aapko aa gayi. Okay? Agar wo 3 skills aapko aa gayi, to aap chahe COVID-19 aaye, chahe recession aaye, chahe jobs ek saal mein change hoti rahe, aap kabhi bhi out of job nahi hoge. You look at the right side of the screen, which is where I've written VFX artist, computer vision engineer. All these are the new roles that are coming up for computer science students, that are coming for people who want to work in the digital space. Okay, cyber security. Okay. Paramjit Singh's bada hi mangal afsar hai. Thank you. Okay, let's move on. So is this clear to you guys that this is what lies in future? मैं आपसे एक सवाल पूछूंगा इस पॉइंट पे. क्या कोई मुझे बता सकता है, डू यू नो हाउ योर ग्रैंडफादर गॉट द जॉब? कैन यू टेल मी? किसी को ध्यान है, किसी ने अपने दादाजी से बात करी है कि आपकी नौकरी कैसे लगी थी? मैं अपने दादाजी के बारे में बताता हूँ. इट वॉज लाइक 60 ईयर्स अगो. यस, नो जॉब, पब्लिक रिलेशंस, गवर्नमेंट जॉब, ग्रेट. वंस ही ग्रेजुएटेड, मेरे दादाजी के फादर उन्हें लेके गए अपने फ्रेंड के पास और कहा कि इसने ग्रेजुएशन कर ली है तो इसको काम पे लगा दो. यू नो उनका इंटरव्यू कैसे गया? ही वाज आस्क्ड द क्वेश्चन, बेटा लिख सकते, कैन यू राइट? लिखना आता है तुम्हें? ही सेड यस ऑफ कोर्स, आई एम अ ग्रेजुएट, आई नो हाउ टू राइट. ओके, ही सेड कल से काम पे आ जाना. एंड ही वर्कड इन दैट वेरी जॉब थ्रू आउट हिज लाइफ. चेक विद योर पेरेंट्स, हाउ मेनी जॉब्स हैव दे चेंज्ड. उन्होंने अगर 20-25 साल का उनका 20-22 साल का करियर है तो उन्होंने ज्यादा ही होगा, इनफैक्ट अगर 20-22 साल का नहीं होगा, 30 साल के आसपास का करियर होगा, तो उन्होंने 2-3 जॉब चेंज करी होंगी. मेरा करियर 16 साल का है, ये मेरी 4th जॉब. आप अपने सीनियर्स से पूछो, यू टॉक टू योर सीनियर्स, टॉक टू योर फैकल्टी मेंबर्स जिन्होंने आपके कॉलेज में ज्वाइन किया है. समबडी हु इज 30 ईयर्स ओल्ड, 8 साल के करियर में वो 3-4 जॉब ऑलरेडी चेंज कर चुके होंगे. Reason. Listen to this very carefully. The knowledge that we acquire is decaying very fast. इसका मतलब जो आप सीख रहे हो उसकी shelf life बहुत कम होती जा रही है. आपके grandfather ने, आपके father ने, मैंने, उन्होंने जो सीखा same काम 10-15 साल 20 साल चला. नया अपने आप को change करने की जरूरत नहीं पड़ी. If I talk about myself, जो मैंने सीखा मुझे 10 साल तक काम आया, फिर मुझे चेंज करने की जरूरत पड़ी.
आपके केस में जो आप नॉलेज एक्वायर कर रहे हो बाय द टाइम मे बी यू विल ग्रेजुएट, जो चीज आपने पढ़ी है वो काफी हद तक इररिलेवेंट हो चुकी होगी। इतनी जल्दी जॉब चेंज हो रही है बिकॉज वी हैव मोर इन्फॉर्मेशन। व्हाई इज इट हैपनिंग? बिकॉज वी हैव मोर नॉलेज डाउनलोड। पहले लोगों को नॉलेज नहीं मिलती थी। आपको अगर कुछ करना है, आपको आपको लाइब्रेरी में जाके बुक पढ़नी है, आपको जो अमीर है उनके पास नॉलेज का एक्सेस था। नाउ इंटरनेट हैज लेवल्ड एवरीथिंग। जो नॉलेज आप ले सकते हो वही नॉलेज मैं ले सकता हूँ, वही नॉलेज कोई और ले सकता है। एंड द थिंग्स हैव बिकम डिमांडिंग गाइस, दैट्स हाउ लाइफ इज। अगर आई मीन आपके पेरेंट्स के पास मोबाइल फोन नहीं था तो ये एक ड्रॉबैक था। आपके पास है तो आपके लिए भी एक ये चीज है कि आपको उसका यूज डिफरेंट तरीके से करना है। यू आर एक्सपेक्टेड टू रिप्लाई क्विकली, यू आर एक्सपेक्टेड टू लर्न मोर फ्रॉम इट। लॉन्ग स्टोरी शॉर्ट, जो जॉब्स का शेल्फ लाइफ है वो बहुत कम हो गया है। जो स्किल्स का शेल्फ लाइफ है वो बहुत कम हो गई है। आपने एक चीज सीख ली, उसको जिंदगी भर आप भुनाओगे ऐसा नहीं है। नाउ यू हैव टू लर्न एंड रीलर्न क्विकली। आई कम टू दैट गाइस, राइट? लेट्स हैव अ लुक एट सम अदर सेक्टर्स एज वेल। सेम थिंग इन ऑटोमोबाइल, यू विल सी थिंग्स चेंजिंग वेरी क्विकली। सेम थिंग इन आई विल से द फास्ट मूविंग गुड्स, you will see process modeling and robot programmers coming in. And even in retail, you will see a lot of things being dependent on technology. कोई भी चीज करने के लिए you decide whatever engineering you want to do, guys. ये ध्यान से देखिएगा इस स्क्रीन को। आपसे जो मैंने कहा, कोई भी पेंडेमिक, कोई भी रिसेशन, कुछ भी आ जाए, अगर ये पांच स्किल्स आपके पास हैं, इन पांच को भी मैं छोटा करके तीन पे ले आऊंगा, which is critical thinking, जिसको हम कहते हैं all of them are relevant, guys. No need to choose, all of them are relevant. I'll start with communication. मैं मेरे LinkedIn पे almost 20,000 के आसपास followers हैं and Facebook around 4,700 odd people are connected with me, और काफी उसमें से students हैं। और ये आप लोगों के लिए true है। आपकी generation जिस तरह Facebook पे comments लिखती है, जिस तरह के मिम्स बनाती है, जिस तरह के जोक्स बनाते हो, हाजिर जवाब हो, देख के बहुत अच्छा लगता है कि यार ये जनरेशन बहुत स्मार्ट है, हाजिर जवाब है, एंड दे कैन थिंक स्मार्ट। बट जैसे ही फोन हटा के इन पर्सन कम्युनिकेशन होती है, आपसे आमने सामने बात करने को कहा जाता है, एवरीथिंग टेक्स अ नोज डाइव। हर चीज एकदम नीचे चली जाती है। ऐसे लोग जो इतने बढ़िया ब्लॉग्स लिखते हैं, बातचीत करते हैं, फेसबुक पे बढ़िया कमेंट्स लिखते हैं, अगेन एज आई सेड बहुत अच्छे मीम्स बनाते हैं, अगर उनसे आपको आमने सामने बात करनी पड़ जाए, दे कैन नॉट रिप्लाई। गाइस, आपकी इंटरव्यूज 3-4 साल बाद, आपकी इंटरव्यूज मोबाइल फोन पे, व्हाट्सएप पे, स्नैपचैट पे नहीं होगी। सर आप उधर स्नैपचैट खोल लो, मैं इधर स्नैपचैट खोल लेता हूँ, मेरा इंटरव्यू ले लो। इट्स नॉट गोइंग टू हैपन दैट वे, ओके? It will not happen on Snapchat. Yes, with the advent of technology, it can, but ultimately you have to learn the art of in-person communication. जो आपके पास skill है वो तो है, जो नहीं है वो बता रहा हूँ with my experience. We love to do work with people we love. अगर आपको business लेना है, अगर आपको नौकरी लेनी है, team में काम करना है, you have to have a bond. So interpersonal skills या communication is extremely important. आप लोग उसको avoid नहीं कर सकते, right? See how many people you can talk to eye and English बोलना, हिंदी बोलना कुछ नहीं है। Are you able to present your ideas? क्या आप अपने विचार अच्छे तरीके से रख सकते हो? Can you think outside the box? When I say critical thinking, most of the people think in an average manner. उनको जो पहला आइडिया आता है वो सामने रख देते हैं। Listen carefully, guys. ये skills हैं जो आपको जिंदगी भर काम आएंगी, जिंदगी भर। If I take you to hard skills, ये computer science की core skills हैं, I'll come to that. आपने mechanical करनी है, civil करनी है, अपना business करना है, government job करनी है, job change करनी है, these skills are extremely relevant and I follow them. I'll club them into three. First is ability to communicate or interpersonal skill, jisko kehte hain. Can you talk to people? Can you present your ideas? Right? That is very important. Second is critical thinking. Thinking outside the box. Kya aap naya kuch soch sakte ho? How do you solve the problem is okay. Problem har koi solve kar dega. How do you approach a problem?
अगर मैं आप सबको लेट्स से यू व्हाट हूएवर इज इन द सेशन राइट नाउ देयर आर 124 पार्टिसिपेंट्स, अगर मैं आपको अपनी कंपनी में रखता हूँ एक जॉब पे, हु डू आई प्रमोट? आई प्रमोट समवन हु कैन थिंक डिफरेंटली, राइट? दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. और वो क्रिएटिविटी कैसे इंप्रूव होगी? इट्स अ मसल. हाउ डू यू बिल्ड योर बाइसेप्स इफ यू वांट टू? यू एक्सरसाइज, राइट? क्रिएटिविटी इज ऑल्सो अ मसल. अगर आप सारा टाइम सोशल मीडिया पे स्पेंड करोगे, सारा टाइम इंडल्जेंस मतलब जिस चीज का आपको लालच है, आपको वेब सीरीज का लालच है, आपको इंस्टाग्राम का लालच है, आपको आपको इवन बुक रीडिंग का लालच है, नो, यू हैव टू फोकस, हैव टू डू समथिंग विच इंक्रीजेस योर क्रिएटिविटी. आप चाहे सुडोकू सॉल्व करो, चाहे प्रोग्रामिंग की प्रॉब्लम सॉल्व करो, चाहे रिडल्स सॉल्व करो, आपको आना चाहिए. Critical thinking is very important. And when I say communication, can you tell me which is the most important communication skill? Guys, write quickly. Listening, speaking, reading, writing. There are four communication skills. Which is the most important communication skill? Okay, three votes for listening, one for speaking. Others are not bothering to revert. Listening and writing. Okay, reading, listening, speaking, Python. Okay. Okay, right. You can say speaking and listening both, but it is at 100% listening. Listening is the most important communication skill. It's a very very. Look at how God made us, guys. लोग कहते हैं दो कान हैं एक मुंह है, right? ये एक common statement हो गई. But क्या आपको पता है जो पैदा ही बहरा हुआ है वो कभी बोल नहीं सकता. Do you know that? अगर उसकी वोकल कॉर्ड्स हैं, somebody who is born deaf can never speak, क्योंकि उसने कभी शब्द सुने ही नहीं, तो उनको उसका उच्चारण करना आएगा ही नहीं. लिसनिंग इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट स्किल यू हैव टू फोकस ऑन. आप जनरली सुनते हो रिएक्ट करने को, रिस्पॉन्ड करने को, अंडरस्टैंड करने को नहीं. अंडरस्टैंड दिस थिंग, प्रोसेस द इंफॉर्मेशन एंड देन रिप्लाई, राइट? आपके माइंड और जुबान का प्लग जुड़ा होना चाहिए, हटा नहीं होना चाहिए. लिसन केयरफुली एंड इट टेक्स अ लॉट ऑफ टाइम टू डेवलप दीज स्किल्स. तीन स्किल्स कह रहा हूँ, ब्रॉडर वे में पांच स्किल्स हैं, तीन स्किल्स कह रहा हूँ. फर्स्ट इज इंटरपर्सनल स्किल्स, जिसमें कम्युनिकेशन, प्रॉब्लम सॉल्विंग सारा कुछ आ जाएगा. सेकेंड इज क्रिएटिविटी और क्रिटिकल थिंकिंग. थर्ड वन मोस्ट इंपॉर्टेंट, एबिलिटी टू अनलर्न एंड रीलर्न. ध्यान से सुनिए, आज की डेट में हमारी जनरेशन के लिए अनएजुकेटेड या इलिटरेट वो नहीं है जो अनपढ़ है. जो अनलर्न और रीलर्न नहीं कर सकता, इसका मतलब क्या है? जो सीखा हुआ है उसको भूल के नया सीखने के लिए रेडी नहीं है, वो इररेलेवेंट है. ये हार्ड वर्ड्स हैं. आपने अपना करियर स्टार्ट करना है, इसको ध्यान से समझिए इस चीज को. इफ यू आर नॉट रेडी टू अनलर्न एंड रीलर्न, क्यों? स्किल्स का शेल्फ लाइफ बहुत छोटा है. आपने एक चीज सीख ली, वो आपको 10 साल तक जॉब में रखेगी, ऐसा नहीं होने वाला. इट इज नॉट गोइंग टू हैपन. यू विल बी आउट ऑफ द जॉब इफ यू आर नॉट रेडी टू अनलर्न एंड रीलर्न. आर्यन फॉर एग्जांपल, आर्यन इज आस्किंग हाउ टू लर्न पाइथन. आई सी दैट ही इज पैशनेट अबाउट पाइथन. आर्यन का एग्जांपल लेता हूँ. फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर ऑफ इंजीनियरिंग इसने पाइथन सीखी, पाइथन के सारे पैकेजेस सीखे. ही इज मास्टर ऑफ पाइथन. ओके, बाय द वे पाइथन का एक एग्जांपल, हाउ थिंग्स हैव चेंज्ड. 30 साल पहले तक पाइथन जानवर होता था और आज की डेट में एक लैंग्वेज है, राइट? पाइथन एंड एनाकोंडास और एप्पल एंड ब्लैकबेरीज वर फ्रूट्स 30 इयर्स अगो. नाउ दे आर डिवाइसेस. पाइथन्स एंड एनाकोंडास वर एनिमल्स, वर स्नेक्स, राइट? वर कोबरास, एंड नाउ दे आर लैंग्वेजेस. इट इज 30 इयर्स अगो यू वुड हैव सेड आई लव अ पाइथन, पीपल वुड से दिमाग खराब है इसका, यार पागल आदमी है. नाउ यू से आई लव पाइथन एंड पीपल अप्रिशिएट यू, दे गिव यू जॉब्स. Right? This is how things have changed. इसलिए कह रहा हूँ चीजें बहुत जल्दी चेंज हो रही है. So taking example of Aryan, he says he wants to learn Python. That means he is passionate about Python. 3 साल Aryan ने Python पे लगाए. Company ने Aryan को interview किया Python पे, select किया. Aryan joins intern, joins the company. He is expecting he would get to work in Python. His life would be easy. The company says, hey, we have got a project on Java. You have to learn Java in 30 days and start working on it. And Aryan, my friend, if you say no, company is not going to take it right. Take it in a good way. Why? मैंने 30 लोग Python के लिए hire किए.
किस लिए हायर किए, बिजनेस के लिए, राइट, मेरे को काम आएगा, मैं उन प्रोग्रामर्स को यूज करूंगा, मेरे को 5 करोड़ का एक प्रोजेक्ट मिल रहा है, बट कंपनी सेज कि मेरे को तो जावा पे ही चाहिए, मेरा जो अभी ऑलरेडी सॉफ्टवेयर है कंपनी में वो जावा पे चल रहा है, तो आपको जावा में ही उसको इम्प्रूव करना है, आई डोंट वॉन्ट यू शटिंग यू थ्रोइंग एवरीथिंग व्हाट आई हैव डन एंड इंट्रोड्यूसिंग अ न्यू टेक्नोलॉजी, आई वॉन्ट एवरीथिंग टू बी डन इन जावा ओनली। अब मैं 5 करोड़ को ना नहीं कहूंगा ये कहते हुए कि सर मेरे पास तो पाइथन डेवलपर है, मैं कहूंगा नहीं सर मेरे को 1 महीना दीजिए, आई विल डिलीवर द प्रोडक्ट। अब या तो मैं आर्यन से रिक्वेस्ट करूंगा कि पाइथन के बजाय जावा सीखो, कॉन्सेप्ट सेम है, अगर आपको गाड़ी चलानी आती है ना बेटा, अगर आपको मारुति चलानी आ गई, आप BMW भी चला लोगे, आप फरारी भी चला लोगे, ओके, इफ यू लर्न हाउ टू ड्राइव अ मारुति, तो अगर बेसिक्स स्ट्रांग है देन यू कैन लर्न एनीथिंग यू वांट। सो आई हैव टू चॉइसेस, ईदर आई आस्क आर्यन कैन यू लर्न जावा एंड डू इट, ओके, सेकंड इज आई फायर पीपल लाइक हिम एंड आई गेट समवन हु लर्न्स जावा, क्योंकि मैं बिजनेस का नुकसान नहीं करूंगा, दिस इज द हार्ड ट्रुथ इवन बिफोर यू स्टार्ट, ओके। So three things, लिख लो, याद रख लो, ability to unlearn and relearn. Second is creativity, okay? And the third one is interpersonal skills, how you can communicate better, okay? Now, coming to the hard skills, most of you are writing programming. Computer science के लिए core skills क्या जरूरी है? What core skills do you need? Programming के अलावा क्या चाहिए आपको? Strong knowledge of operating systems. ये सारे के ऊपर कोई फोकस नहीं करता। गाइज एक चीज ध्यान रखो, मैं बहुत सारे मीम्स देखता हूँ जिसपे लिखा होता है आई एम स्टिल वेटिंग फॉर द टाइम जब मैं पाइथागोरस थ्योरम अपनी लाइफ में यूज करूंगा। आई थिंक राजस्थान में सबसे ज्यादा पाइथागोरस थ्योरम यूज होती है, कैन यू टेल मी वेयर? मेजोरिटी ऑफ राजस्थान, इवन एन इलिटरेट पर्सन यूजेस अ पाइथागोरस थ्योरम, दे यूज एवरीवेयर बट स्पेशली इन राजस्थान। वेयर डू यू यूज पाइथागोरस थ्योरम, टेल मी? राजस्थान में हर आदमी बिजनेस, नो, इवन एन इलिटरेट पर्सन यूजेस पाइथागोरस थ्योरम, यस, इन लाइफ ऑल जुगाड़ू, ओके, इफ यू थिंक अ पाइथागोरस थ्योरम इज अ जुगाड़, आई लीव इट टू यू, मेकिंग बिल्डिंग्स, फार्मिंग, ओके, वेयर एवर आई हैव बीन, राजस्थान इज वन प्लेस वेयर आई हैव सीन पीपल ड्रिंकिंग वाटर लाइक दिस, right? Do you do that? Yes or no? They don't take the glass to their face, but they use the glass like this, right? So you are creating an angle. You are creating an angle, right? So you are using Pythagoras theorem over there. Okay? So मैं mims देखता हूँ, Pythagoras theorem कब use करेंगे, under कब use करेंगे, guys. आपने जो भी सीखा, इट इज जस्ट लाइक यू सेइंग, विराट कोहली सेइंग कि मेरे को तो बैटिंग करनी है यार, मेरे को जिम जाने की क्या जरूरत है। सानिया मिर्जा सेज दैट व्हाई डू आई नीड टू स्पेंड टाइम इन द जिम, मेरे को तो सिर्फ रैकेट घुमाना है। नो, दीज आर, आपने अल्टीमेटली किसी भी कंपनी के लिए काम करोगे, दे डोंट वॉन्ट यू टू राइट सॉफ्टवेयर ओनली। आप कहो कि मैंने एक प्रोग्राम बना के चला दिया, तालियां, आई मीन व्हाट डू दे डू? उन्होंने एप्लीकेशन बनानी है, जो आप मोबाइल फोन में एप्स देखते हो, सॉफ्टवेयर्स देखते हो, उन्होंने सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, उसको इंडस्ट्री में बेचना है, और वो सॉफ्टवेयर सिर्फ ओनली कोडिंग की नॉलेज से नहीं आएगा। हाउ डू यू यूज कोडिंग? सिंपली अ लैंग्वेज, ABCD बोलते हो, AE सीखा हुआ है, कोडिंग इज जस्ट लाइक दैट गाइस, बट आप उन शब्दों को क्या यूज, कैसे यूज करते हो अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए। दीज आर ऑल द बिल्डिंग ब्लॉक्स दैट यू सी ऑन द स्क्रीन व्हिच आर यूज्ड टू express yourself, which are used to express yourself. Operating system आना चाहिए, database आना चाहिए। database क्या है? जहाँ पे सारी की सारी information store होती है। आपने एक code लिखा, code में आप JIET का सारा admissions के लिए software लिखा, वो data कहाँ save होगा? Databases में save होगा, right? ये सारी की सारी चीजें important है along with coding. They are extremely important, okay? ये पिलर्स हैं, 5 पिलर्स हैं ये कंप्यूटर साइंस के, जो आपको अगर CSE करना है, कोडिंग के अलावा ये चीजें भी आपको करनी पड़ेंगी, अच्छी नॉलेज इनकी चाहिए होगी। देख के अभी घबराइए मत, 4 साल पूरे मिलते हैं ये सारी चीजें करने को, ये मैं आपको पहले बता रहा हूँ ताकि आप जब डिसीजन लेते हैं तो ये इंपॉर्टेंट हो। सिर्फ कोडिंग पे ध्यान नहीं देना, इन चीजों के ऊपर जरूर आपने फोकस करना है।
unless you understand, when you write a code, is it working on Linux? Is it working on Windows? Is it working on Android? Is it working on Apple, right? What kind of databases are you using? Data structure is skeleton. वो चीजें जो आप कोड लिख रहे हो वो उस स्ट्रक्चर कैसे हो रहा है वो दिखेगा कैसे स्क्रीन पे. नेटवर्किंग आप सबको पता है. एंड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, वॉट इज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग? एक चीज से जो कनेक्शन है डिजाइन से टेस्टिंग से इम्प्लीमेंटेशन तक, हाउ डज दिस वर्क, दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. आई टेक यू बैक टू वॉट एवर आई हैव डिस्कस्ड टिल नाउ. I wanted to talk about why engineering. Why engineering? Because see, that's where the money is, right? To be very honest, that's where most of the jobs are. You can be a management student, you can be an engineering student. If you're into engineering, anything which is related to digital, anything which is related to circuit, chahe computer science hai, chahe IT hai, chahe electronics hai, that's where you can focus on. Now, which specialization? I'll get to that with specialization. Okay. Usse pehle, and okay, then I showed you some stats. कि क्या होने वाला है आगे जाके. 10% के आसपास जो जॉब्स हमने अभी सोची भी नहीं है वो होंगी 2 साल बाद, तो 4 साल बाद तो और होंगी जब तक आप ग्रेजुएट होंगे. बट जो बीच में ये लिखा है 50-55% रेंज, दैट इज वेयर यू हैव टू फोकस ऑन, दैट यू फोकस ऑन अ स्किल. फोकस ऑन अ स्किल. आप जेनेरिक चीजें सीख के नहीं कर सकते. आप ये नहीं कह सकते मैंने कंप्यूटर साइंस की डिग्री कर ली, जो जो मुझे पढ़ाया मैंने पढ़ लिया. आपके लिए एक स्किल होना बहुत जरूरी है. एक और स्टेटमेंट देता हूं, कोट देता हूं, ध्यान से सुनिएगा. योर अकेडमिक्स, जो आप अकेडमिक्स पढ़ रहे हो, दैट विल ओनली टेक यू टू द इंटरव्यू. योर स्किल्स विल मेक यू क्लियर इट. योर स्किल्स विल मेक यू क्लियर इट. व्हाट डू आई मीन बाय दिस? जब कंपनीज आती हैं, अगर आपने अपने सीनियर्स से किसी से बात करी हो कि प्लेसमेंट्स कैसे काम करती है, कंपनी आएगी, लेट्स से HCLI, लेट्स से विप्रो आई, इंफोसिस आई, इन्फोसिस आपके कॉलेज के प्रोफेसर को प्लेसमेंट वालों को कहेगी जिस जिस बच्चे के 70% नंबर हैं प्लस टू में, टेंथ में, अभी करंट डिग्री में, उनको मैं टेस्ट करूंगा, बाकियों को मैं टेस्ट करूंगा ही नहीं. तो आपको अकेडमिक्स 60% नॉर्मली क्राइटेरिया होता है, आप ये मान के चलिए. दे आर सिंपली सेटिंग एन अकेडमिक बार. वो तो आपको सिर्फ फॉर्म भरने की परमिशन है अकेडमिक्स. अनलेस यू हैव द स्किल, you will not be able to clear interviews. और अगर आप skill develop नहीं करते हो, सिर्फ operating system पढ़ लेते हो, सिर्फ coding कर लेते हो, basic चीजें कर लेते हो, तो आपको basic job मिलेगी. कम मेहनत करोगे कम पैसे वाली job मिलेगी, ज्यादा मेहनत करोगे ज्यादा पैसों वाली job मिलेगी. क्यों? Because very few people invest in learning those difficult skills. और अगर वो difficult skills सीखते हैं तो उनको high paying jobs मिलती है. It is as simple. Okay, then I told you about these soft skills. बच्चों, इस पे focus करना है नहीं करना तुम्हारी मर्जी है. तुमने mechanical करनी है, civil करनी है. Okay, example of difficult skills. I'll come to those hard skills. ये soft skills ज़्यादा ज़रूरी हैं. ये they cut across all the jobs. कोई भी job करनी है, job नहीं भी करनी. अगर आपको सिर्फ मैं कहता हूँ, If there is a girl who is listening to this right now and you simply want to be a housewife, still to run your house you need these skills. You will be appreciated for these skills. कोई लड़का मुझे सुन रहा है, जो भी है, आपने decide कर लिया आपने business करना है, आपने तो करनी ही नहीं कभी नौकरी, तब भी आपके लिए ये skills important. Critical thinking is ability to think out of the box. आप दूसरों से अलग कैसे सोच सकते हो? That is critical thinking. Human brain, because Dilip asked that question, so I'm answering this. एक solution देता हूँ बेटा आपको, आप सबको. कोई भी आपके सामने problem आती है, कोई भी problem आती है, समस्या आती है, आपको क्या करना है? आप उसको solve करने का आपने तरीका ढूंढना. Okay? The easiest way that you can find to solve that problem, जो आपने easiest solution ढूंढा, उसको side पे रख दो. वो आपका प्लान बी है. आपने जैसे इस फोन को कवर करना है, इस फोन को कवर करने के लिए आपने सोचा एक इसके ऊपर क्या कहते हैं उसको यार, ग्रिप लगा दी जाए, कुछ लगा दी जाए. दैट्स द इजीएस्ट सॉल्यूशन. उसको साइड में रख दो. इसके बियॉन्ड क्या सोचा जा सकता है? यस, फोन कवर लगाया जा सकता है. दैट इज वन सॉल्यूशन. इसके बियॉन्ड क्या सोच सकते हैं? राइट, दैट इज क्रिटिकल थिंकिंग. Don't settle for the easiest answer. Go beyond. That is what is going to be
appreciated, right? बिना फोन कवर के आप इसको कैसे सेफ रख सकते हो? इफ इफ गॉड फॉरबिड, भगवान ना करे ये गिरे, इफ इट ड्रॉप्स, आई डोंट वांट इट टू ब्रेक, इसका सोल्यूशन निकालो, दैट इज क्रिटिकल थिंकिंग. फोन कवर इज द इजी सोल्यूशन, आपने इसको भारी कर दिया, पकड़ने में मुश्किल कर दिया. आई लाइक द बैक ऑफ दिस, आई लाइक द फील ऑफ दिस, आपने उसको लेमिनेशन विल नॉट सेव भावना, इफ इट ड्रॉप्स इट विल नॉट सेव इट, समथिंग लाइक दिस. मैं ये फोन अगर गिरे, अपने आप इस पर कोई कवर आ जाए और ये इसको बचा लें, या ये फोन गिरे तो जमीन से इतनी ऊपर जाके रुक जाए, जस्ट लाइक योर ड्रोन्स और होवर्स. आई एम गिविंग यू सम एग्जांपल्स, राइट? एयर बैग फॉर अ फोन, राइट? या मैंने ऐसे किया, यहाँ जाके ये रुक जाए, गिरे ही ना, इस तरह के सॉल्यूशंस, दैट इज क्रिटिकल थिंकिंग. ओके, देन आई टॉक्ड अबाउट दीज फोर स्किल्स दैट वन नीड्स फॉर कंप्यूटर साइंस. इसी तरह हर प्रोग्राम की अलग अलग कोर स्किल्स हो सकती है, यू कैन फाइंड द कोर स्किल्स फॉर योर प्रोग्राम. ओके, नाउ आई कम अबाउट स्पेशलाइजेशन. Before that, I want to take you to a 2-minute video. I hope you recognize this person and look at this video. I get surprised people start preparing for IIT in their 8th grades. That's a bit shocking to me. You know, I get very surprised people come to IITs and immediately they are thinking about IIMs and so on. The US, for example, most students don't choose their majors till their final year. So people explore different things and find what they're really passionate about. The way I dealt with these things was try and feel what I really enjoy doing and pursue that. I would do what feels something like you like spending time on. I would use that as a yardstick and not feel the pressure to do what others are telling you to do. I've always wanted to work on computing, build computing products. The thing which still keeps me going is the desire to build products which will be used by billions of users and makes a difference for them. That's what I've been focused on. Okay, so most of you know, is Sundar Pichai. Again, I think you were not listening to him. You were focused on replying quickly, but that's okay. So what did he say? That people, I mean, outside in US, what are they doing? I mean, they are taking, till their final year, they don't decide their specialization. They are focused on building their basics. That's the first thing. Okay. Second thing, he's a metallurgical engineer. When I talked about reskilling or when I talked about unlearning and relearning, this is what I meant. He has a mechanical background and he's heading the most, I'll say, dynamic and the best IT company in the world. And he talked about developing products, developing solutions, right? तो एस अनलर्न करो, रीलर्न करो, स्पेशलाइजेशन के पीछे इतना मत भागो, फोकस ऑन द बेसिक्स, दैट इज इंपॉर्टेंट. बट इफ एट ऑल यू हैव टू टॉक अबाउट स्पेशलाइजेशंस, आई वुड लाइक टू आंसर दिस फर्स्ट. मेरे को जब सेशन के लिए इनवाइट आया तो मुझे कहा गया था कि ये कंफ्यूजन बहुत लोगों को है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मशीन लर्निंग, डेटा साइंस, बिग डेटा, व्हाट द हेल इज ऑल दिस, किसमें क्या करना है. ये एक बड़ा सिंपल डायग्राम है जो इस चीज को एक्सप्लेन करता है. Okay. मैं स्टार्ट करूंगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. बड़ा सिंपल, व्हाट इज इंटेलिजेंस? इंटेलिजेंस इज व्हिच इज व्हिच आई एम होपफुली यूजिंग और माय ब्रेन इज टेलिंग मी और गाइडिंग यू टू टेक दिस सेशन. इफ दिस सेशन कुड हैव बीन टेकन बाय अ रोबोट, टेकन बाय अ मशीन विद द सेम पैशन, विद द सेम एनर्जी, विद हिंदी इंग्लिश बोल के, जोक्स मार के, कोट्स बोल के, दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. जो भी अगर हम मशीन को ऑटोमेटिकली काम करना सिखा सकते हैं, दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. इसमें मॉडल्स बनते हैं, इसमें सॉल्यूशंस प्रोवाइड करते हैं. जो जो काम ह्यूमन करते हैं, आप क्या करते हो? अपनी नॉलेज को अप्लाई करते हो. ओके, यू अप्लाई योर नॉलेज टू ड्राइव अ कार, यू अप्लाई योर नॉलेज टू डेवलप समथिंग लाइक अ वायरलेस माउस. ओके, अगर ये चीज मशीन अपने आप कर सके, दैट इज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. मशीन लर्निंग इज अ सबसेट ऑफ आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. कोई भी अगर मशीन को सिखाना है तो उसको कैलकुलेशन, अगर आप लोग कहते हो यू हेट मैथ्स, मोस्ट ऑफ यू, सम पीपल आई हैव कम अक्रॉस, रादर 80% पीपल वुड से दे हेट मैथ्स. ओके, आप हर टाइम कैलकुलेशन कर रहे हो, पानी पीते हुए पाइथागोरस यूज करने के साथ साथ यू आर ओवरटेकिंग अ कार, यू आर डूइंग प्रोबेबिलिटी एंड ऑल दोस थिंग्स. तो वो सारी की सारी चीजें कि आपने एक मशीन को ट्रेन कैसे करना है, वो आता है मशीन लर्निंग. ओके, आप क्या करते हो? पुराना डेटा लेते हो. फॉर एग्जाम्पल, मैंने एक रिलेशनशिप निकालना है, इफ अ पर्सन इज ओवरवेट और नॉट. मैं कहता हूं अगर आदमी की हाइट और वेट पता है मुझे,
तो मैं बता सकता हूँ वो ओबीस है कि नहीं. देयर इज अ मॉडल कॉल्ड बीएमआई. अगर आपको पता हो एक मैट्रिक्स है बीएमआई, आई विल पुट दैट इन. यस, समबडी हैज ऑलरेडी रिटन इट. बॉडी मास इंडेक्स आज की डेट में यूज नहीं होता. फॉर दोज हु आर हेल्थ फ्रीक्स, आप लोगों के लिए बता दूं, आजकल हिप वेस्ट रेशियो यूज होता है. यू कैन रीड अबाउट दैट. बट इफ आई टॉक अबाउट बीएमआई, बीएमआई क्या करता है, अगर मैंने आपको बता दिया कि ये हाइट है और ये वेट है, तो वो बता सकता है कि आप ओवरवेट हो या नहीं हो. मैंने ये पास्ट का सारा डेटा मशीन में फीड कर दिया एंड मशीन कैन देन फ्यूचर डेटा को बता सकती है, फ्यूचर डेटा को देख के वेदर इट इज द पर्सन इज ओवरवेट और नॉट, राइट. सो मशीन लर्निंग, इसमें सारे के सारे ये मॉडल्स बनते हैं मशीन लर्निंग में विच सपोर्ट आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस. ओके, नाउ what is deep learning? Deep learning is you are artificial intelligence में आप उसको बताते हो कि आपने ऐसे काम करना है. Deep learning is we are preparing machines to think completely on their own, designing algorithms totally on their own. Human beings are unpredictable in situations, right? We are not rational. हम हर बार सोच समझ के जो सही फैसला है वो नहीं लेते. सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो कॉमन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए शेयर करी जाती है, आप लोगों को बताता हूँ कि अगर एक कार जा रही है और एक ऑटोमेटिकली ड्रिवन कार जा रही है रोड पे, एक साइड पे एक ओल्ड वुमेन है 70 इयर्स ओल्ड और राइट साइड पे एक 8 साल की बच्ची है. ओके, दोनों गलत रोड क्रॉस कर रहे हैं, दोनों में से किसी एक को हिट करेगी ही करेगी कार. द कार हैज टू हिट वन. सो हाउ विल द कार डिसाइड? आप लोग कह सकते हो द कार विल गो फॉर द एडल्ट, द एडल्ट हैज लिव्ड इट्स लाइफ एंड बच्चे ने अभी जिंदगी नहीं जी है, 7 साल की उम्र है. बट आई एम सॉरी, ओल्ड लेडी की कोई गलती नहीं है, वो रोड सही से क्रॉस कर रही है, बच्ची एकदम खेलते खेलते बीच में आ गई है. अब लॉजिक क्या कहता है? वो रूल फॉलो कर रही है, शी शुड नॉट डाई. ह्यूमन कॉन्शियंस क्या कहती है? दैट शी इज ओल्ड, शी हैज लिव्ड हर लाइफ, गिवन अ चॉइस. अगर दोनों में से किसी एक को जाना ही है, अगर I'm sorry about that, I just need some water, I've asked for it. So how do you decide, right? So is tarah ke decisions car apne aap le sake, that is basically deep learning and all that involves lot of calculation and that comes under data science. So agar aapne to aapke liye important ho jata hai data science seekhna. Agar aap data science seekhte ho to aap isko business ki taraf bhi le ja sakte ho, isko machine learning mein bhi laga sakte ho, isko AI mein bhi apply kar sakte ho. तो ये तीन चीजें आप लोगों को जाननी जरूरी है. रानी राठौर सेज दैट कार हैज नो फीलिंग्स इन डीप लर्निंग. रानी, दैट इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू डेवलप, विदाउट फीलिंग, राइट, विदाउट फीलिंग हाउ द कार कैन डिसाइड. मृत्युंजय सेज दैट यू कैन आल्सो हिट द ब्रेक फर्स्ट. आई ऑलरेडी सेड दिस सिचुएशन व्हेन यू इफ यू हिट द ब्रेक्स टू फास्ट, द पर्सन हु आर इन द कार दे मे डाई. You are driving a car at 100 km per hour. If you push the brake immediately, the people inside the car can die. Okay? So, artificial intelligence में आपने उसमें feed कर दिया कि जो गलत है, वो मरेगा, जो सही है वो बचेगा. But deep learning में आप humans की तरह decide करोगे, जो उस वक्त आपके mind में आएगा वो. Right? So that is human beings are not perfect, and if we want to make machines behave like humans, that is deep learning. To answer, let's not talk about that car example anymore. Dilip, I will leave it for you to decide. If machines start thinking, then will it create chaos? That is, whether you want it or not, that is where we are headed. We are going to let machines decide on their own. That is the future. Okay. I'll come to that. I'll tell you to read a few books that are going to help you. So data science is something जो ये सारी चीजों को कवर करेगा. आप data science से शुरू करोगे, then you can lead to machine learning and AI as well later. Now, आज की डेट में सबसे बड़ा डिलेमा आपको क्या होगा कि मैं स्ट्रीम चूज करूँ कि इंस्टीट्यूट चूज करूँ? क्या अगर मेरे को कंप्यूटर साइंस ही करनी है, अगर मेरे को बेस्ट कॉलेज में, मेरे चॉइस के कॉलेज में नहीं मिलती, तो क्या मुझे किसी और कॉलेज जाना चाहिए? आई विल नॉट स्पेंड मोस्ट मोर टाइम ऑन इट गाइस. आई वुड से choose the institute. ये मेरा personal view है. Choose the institute, not the stream. Choose the institute, not the stream. As I said, आज की डेट में learning, unlearning बहुत quickly हो रही है. जो आप सीख रहे हो बहुत जल्दी irrelevant हो रहा है.
अगर आप में वाकई पैशन है किसी चीज का, आप अपनी एजुकेशन के साथ साथ उसका एक सर्टिफिकेट भी कर सकते हो. फॉर एग्जाम्पल JIT में आप कंप्यूटर साइंस करना चाहते हो, आपको नई सीट मिलती. इफ द सेकेंड बेस्ट स्ट्रीम इज इलेक्ट्रॉनिक्स, टेक द लुक एट अ ग्रेट इंस्टीट्यूट, अ बेटर इंस्टीट्यूट वेयर यू कैन ग्रो. वाई लुक एट द क्वालिटी ऑफ एजुकेशन, लुक एट द डाइवर्सिटी, वहां आसपास और कौन कौन लोग आ रहे हैं, किस तरह के बच्चे पढ़ने आ रहे हैं. So that, because you don't learn only from teachers, you learn from your group as well. Okay? Third thing, placements kaisi hai wahan pe. If all that is good, go for the institute and don't focus on the seat. Okay? One bonus suggestion to all of you before I start taking questions. How many of you want to add 100 good years to your life? Aap apni zindagi mein aapko option de raha hu, 100 saal zindagi badha sakte ho. और वो क्वालिटी ईयर्स होंगे. मैं बढ़ाना चाहता हूँ, आई वॉन्ट टू एड 100 क्वालिटी ईयर्स टू माई लाइफ. डू यू नो हाउ मेनी ऑफ यू वॉन्ट टू एड 100 क्वालिटी ईयर्स टू योर लाइफ? ऑब्वियसली यस, मेगा सेज ओके, मी डू ग्रेट. वन सिंपल आंसर, सॉल्यूशंस हमेशा सिंपल होते हैं, हम कॉम्प्लेक्स चीजें ढूंढते हैं. जो मैंने क्रिएटिविटी की बात करी बेटा, रीड बुक्स, read autobiographies, as simple as that. What will you find in an autobiography? The last autobiography I read was of Nelson Mandela, A Long Walk to Freedom. आप लोग को लगता है इस COVID में आपकी night life difficult है? I mean, read what Nelson Mandela went through, guys. Read what he went through. So difficult. अब Nelson Mandela 87 years या 90 years जिए, उन्होंने अपनी लाइफ की सारी अच्छी चीजें 600 पेज की एक किताब में डाल दी. 600 पेज वो उस किताब में ये नहीं लिखने वाले, मैंने इस दिन बैठ के चाय पी, इस दिन बैठ के अंकुर सोडी का सेशन लगाया. नहीं, इफ ही पुट्स ऑल दोस इररिलेवेंट थिंग्स, नोबडी इज गोइंग टू रीड इट. तो 600 पेज में व्हाट मेड नेल्सन मंडेला नेल्सन मंडेला इज व्हाट ही हैज रिटन इन दैट बुक. इफ यू रीड दैट बुक, यू गेन 100 ईयर्स ऑफ विजडम, 100 ईयर्स ऑफ विजडम. That is so important. You want to learn about Jeff Bezos? Read about the book. Read the book called the Anything Store. You want to learn about Steve Jobs? Read the autobiography of Steve Jobs. You want to read about any other leader, any other IT person? There's so many autobiographies. Go through autobiographies and trust me, they are going to make you a better person. आप लोग पेरेंट्स कहते हैं ना, संगत का असर है. जो आप जैसे आपके फ्रेंड्स है वैसे आप बन जाते हो, जैसी बुक्स पढ़ोगे वैसे आप बन जाते हो. मेरे दो रूल्स है लाइफ के जो मैं कभी नहीं तोड़ता, 10,000 कदम रोज चलना नहीं छोड़ता और 20 पेज रोज पढ़ना नहीं छोड़ता. रीड दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट. चाहे प्लस टू का एग्जाम है, चाहे कॉलेज का एग्जाम है, रीड. ओके, यू विल एड क्वालिटी ईयर्स टू योर लाइफ, ट्रस्ट मी. यू विल बिकम सबकॉन्शियसली अ बेटर पर्सन. How do you connect with me? These are my details mentioned over here. You can check the courses. There are a lot of free courses available at UpGrad. You can check free courses at UpGrad to get the detail. Otherwise, you can reach us at upgrad.com, college.upgrad.com. My email ID is mentioned. My LinkedIn, you can follow me on LinkedIn. I keep posting good stuff, I believe, knowledgeable stuff for students. And you can follow me on Instagram. Right? So this is what all I had to share. I would like to take if there are questions. Yes, Elon Musk. You can read about Elon Musk, guys. You can do that. So, if there are any questions, I can answer. I'm happy to answer. Okay, Anonymous is asking, animation, VFX, game development comes under artificial intelligence. Everything is going to use a bit of artificial intelligence, guys. So, whether you do animation, you do VFX, game development is also a upcoming field. It is coming up really well, right? Darshan says, how to make a career in teaching after engineering? Well, I salute you. Yes, being a teacher is the best thing one can do. I've done that for 13 years and it's an amazing job. You see a lot of people making careers. So let's get into engineering. After you in engineering, you have to do your M.Tech, you have to do your PhD, and then you have to write your UGC and all that stuff as well. Yes, web development is a very good field. If you, Darshan says, I'm taking cybersecurity. There is a lot of requirement of cybersecurity experts nowadays because most of the people are working from home and their systems are not as secure
as they would be when they are working inside the company. So there is a lot of requirement for cybersecurity experts. You have a lot of scope there. Danish asks how to become a software developer. Well, get into a good college, study Python, study Java, study the four courses I have talked about. And you can go for a certification also. आप जो कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हो उसके साथ साथ अपनी नॉलेज को सर्टिफाई भी करो. JIT कहेगा मेरे स्टूडेंट्स बेस्ट हैं, LPU कहेगा मेरे स्टूडेंट्स बेस्ट हैं, बट अगर आपके पास एक माइक्रोसॉफ्ट का सर्टिफिकेट है, अपग्रेड का सर्टिफिकेट है, दैट इज समथिंग विच वैल्यूज अ लॉट. वन इज द बेसिक प्रोग्रामिंग एज आई हैव टॉक्ड अबाउट, समथिंग रिलेटेड टू डेटाबेसेस एंड डेटा स्ट्रक्चर्स, नॉट टू द एक्सटेंट हाउ वी टीच कंप्यूटर साइंस स्टूडेंट्स, बट दे शुड बी देयर. और यू कैन क्लब ऑल दीज थ्री in one and give it to the students depending on the time you have, but they should study basic computer science, basic problem solving for 1 year. Bachche ko problem solving aana bahut zaruri hai, bachche ko ek flow mein step by step problem likhna aana zaruri hai, jo ki computer science se bahut acha sikhaya jata hai. Gaurav, you can search for various companies which are giving certificates in animation, VFX and game development. You can simply search on the web and see which are the best companies doing that. I will not vouch for one company. I cannot do that. I work for Upgrad, so I cannot say you can take XYZ course from that. We don't teach these things. How to be artificially intelligent. Study artificial intelligence, guys. There are courses on artificial intelligence. You get to a good college, you look at JIT, right? JIT is having a specialization of artificial intelligence. Similarly for ethical hacking, check EC Council if you want to check, right? There are courses from EC Council. There are courses from a company called Lucidius. There is a blockchain course by Upgrad. You can check that. Yes, PhD, I believe, is required to do a good teaching job. That is what separates you from others. Yes, Jitendra sir, if you are, Mr. Jitendra, you're working as an, you want to get into a company, you can very well do that, sir. Just check Upgrad's website. They are good 11 to 18 month courses. You can take those courses on data science, and we have seen a lot. I'm an example, right? I was in college and moved to industry. You can take these courses, and there is a lot of demand of people in industry. So you can take these courses and you can make a move. Even if you want to still work in a college, you can start your side hustle. Aap apna kaam data science ka kar sakte ho. डैशबोर्ड्स बना सकते हो, कंपनी के लिए काम कर सकते हो, कॉलेज के लिए कंसल्टिंग कर सकते हो. सो यू शुड लर्न डेटा साइंस डेफिनेटली. राइट गाइज, आई बिलीव दैट्स प्रीटी मच अबाउट इट. आई हैव शेयर्ड माय क्रेडेंशियल्स विद यू, माय ईमेल आईडी. आई एम गोइंग टू पुट इन द चैट बॉक्स वंस अगेन फॉर ऑल ऑफ यू टू सी. माय ईमेल आईडी इज ankur.sodhi@upgrad.com. यू कैन रीच मी हियर. And you can find me on LinkedIn as well with the name Ankur Sodhi. There's only one Ankur Sodhi, supposedly. You can check on LinkedIn. You can follow me there, and I'm going to connect with all of you. One thing from Upgrad, I would say, I'm doing a free workshop on LinkedIn on 1st of July. I'll share the information with the GIET. Those of you who are not using LinkedIn, guys, to get a job or to be relevant, you are using Facebook, you are using Instagram, you are using TikTok maybe, but LinkedIn is something which all of you should use. And I'm going to conduct a free workshop on 1st of July, right? I'm going to share the details with the JIT college, and they're going to maybe circulate it to all of you. So if you enjoyed this session, maybe you can join that, right? Join that. Thank you. Remain indoors, remain safe, take care of yourself. Thank you.